भैया पागल हो गया यार। ला भैया बता फट से। अरे पापा हम कहाँ लिखे लागे यार। जाओ तू अपन काम करो। कहाँ गया? अरे वो यार चाचा, अरे उतरा नहीं हुए। यार तू नमो लिख लो। अरे यार ये तो खसिया बंद रखो, हर जगह ही मार खवावा था। यार ये तो नहीं था। उतरो यार ये हर जगह सर्कस खेले लागा था। अंदर चलो। चलो इतना बड़ा नहीं डॉक्टर हुआ। अरे यार तुम लोग यहाँ भी आ गए, वहाँ परेशान किए, यहाँ भी परेशान करोगे। अरे डॉक्टर साहब, अरे डॉक्टर साहब देख लियो मेरे पापा का, ये देख तो लियो अच्छे से। अरे यार तुम चला गया पापा। यार ये फिर से परेशान करेगा। हाँ बैठो।